हाय, गुड मॉर्निंग मेरे इंडिया वालों। मैं हूं आपका अपना डॉक्टर नवनीत कारा और आज एक टॉपिक लेकर आया हूं। टॉपिक जो है मैं आपको बोलूँ ना कि मैं बहुत दुखी हूं इस टॉपिक को लेके। उसका रीज़न ये है कि एक तो ये बीमारी ऐसी है कि जो बहुत कॉमन है लेकिन लोगों को पता नहीं चलती, और जब मैं लोगों को बोलता हूँ कि इसका टेस्ट करा लो, ये आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप यकीन नहीं मानेंगे, अगर मैं 100 लोगों को बोलता हूँ तो शायद 50% भी उसका टेस्ट नहीं कराते, और फिर वही होता है जो होता है। गए धीरे धीरे इतनी बीमारियां लग जाती हैं उनको, और कुछ सालों के बाद वो इस दुनिया से अलविदा ले लेते हैं। मैं बात कर रहा हूँ स्लीप एपनिया की, है ना। स्लीप एपनिया, और स्लीप एपनिया का मतलब होता है कि जब सोते समय आपकी ब्रीदिंग, आपका सांस रुक जाता है, चलता है रुक जाता है, चलता है रुक जाता है, और ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप कर जाता है। ठीक है, इसको बोलते हैं स्लीप एपनिया, और बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। जब लोगों को बहुत खर्राटे आते हैं और दिन में सारा दिन उनको सुस्ती रहती है और हमेशा आपको सोने का मन करता है, तो ये बीमारी आपको हो सकती है स्लीप एपनिया की। मोटा मोटा बताता हूँ शॉर्ट में। दो तरह का होता है, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और एक होता है सेंट्रल स्लीप एपनिया। वैसे एक तीसरा टाइप भी है, लेकिन मेरे लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जो बहुत कॉमन है मोटे लोगों में। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया ऐसा नहीं कि मोटे लोगों में ही होता है, वैसे किसी को भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर मोटे लोगों में होता है। और इसमें क्या होता है कि हमारी जो थ्रोट की मसल है वो हमारे सांस के रास्ते को बंद कर देती हैं। ठीक है, और इसी को बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। और सेंट्रल स्लीप एपनिया होता है जहाँ ब्रेन सिग्नल भेजना बंद कर देता है उस मसल्स को जहाँ से वो कंट्रोल होता है। तो ब्रेन की वजह से भी हो सकता है, अगर ब्रेन में कोई प्रॉब्लम हो जाए, लाइक किसी को स्ट्रोक हो गया है ना, तो या कोई ऐसी दवाइयाँ नशे की खा ली, या कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं पेन किलर जिसमें नशा होता है, तो वो ब्रेन से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ज़्यादातर प्रॉब्लम गले की मसल्स की वजह से होती है, जो रास्ते को रोक देती हैं और रास्ता बंद हो जाता है सोते समय, और ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप कर जाता है और खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। तो ये है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तो सिम्टम बताता हूँ क्या होते हैं, कैसे पता लगाएंगे कि आपको ये बीमारी हो सकती है। देखो, पहली चीज़ तो अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा है और आपको रात को खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं, और दिन में आप हमेशा सुस्त रहते हो, और सुबह सो के आप कभी भी, आपको ये नहीं लगता मैं रात में फ्रेश फील नहीं करते सुबह उठ के, और आपको सिर दर्द रहता है, या रात को सोते समय आपको लगता है कि अब मेरी सांस घुट गई है, मेरा गले में कुछ हो रहा है, चोकिंग हो रही है, या मेरी ज़बान सूख जाती है, या फिर आपके साथ वाला बताता है जो आपके साथ सो रहा है कि इनकी जो सोना का जो स्नोरिंग है, जो खराटे मारते हैं, एक तो बहुत ज़्यादा मारते हैं, दूसरा इनका अजीब सा पैटर्न है, अचानक रुक जाएगा, सांस रुक जाती है इनके सोते सोते, पता नहीं कैसी आवाज़ें आती हैं। तो ये साथ वाले बताते हैं। वैसे तो साथ वाले सोना ही बंद कर देते हैं इन लोगों के साथ। हाँ, जब इतने खराटे आएंगे तो वो दूसरे कमरे में जाके सोते हैं। इस वजह से हस्बैंड वाइफ के रिलेशन और ख़राब हो जाते हैं। क्या बोलूँ मैं, अलग सुलाना पड़ता है भाई, दूसरा आदमी सो ही नहीं सकता इन लोगों के साथ। और ये मैंने आपको बताया, और आगे बताता हूँ कि और क्या इसके सिम्टम हो सकते हैं कि जो किसी भी चीज़ में आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते हो, एंग्जाइटी रहती है, घबराहट बेचैनी रहती है। मेरे पास कई पेशेंट आते हैं जो घबराहट बेचैनी करके आए, है ना, और कई पेशेंट चले जाते हैं साइकियाट्रिस्ट के पास, कोई हार्ट वाले के पास जा रहा है, घबराहट है, सांस फूल रही है और वजन बढ़ा हुआ है, और प्रॉब्लम देखो तो निकलती कुछ और है। तो इसी पे आज मैं बात करूंगा, और पूरा वीडियो देखना दोस्तों, क्योंकि ये आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है जितने मोटे लोग हैं, है ना। बताऊंगा कैसे आपको इसका टेस्ट क्या है और इसका इलाज क्या है। पूरा वीडियो देखना, बीच में अगर आप फॉरवर्ड करोगे और मेरे से पूछोगे तो मैं नहीं बताऊंगा बिल्कुल भी, ठीक है। अब मैं ये बताता हूँ आपको कि कौन से पेशेंट में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, ऐसे कौन से रिस्क फैक्टर हैं आप में कि आपको ये प्रॉब्लम होने के चांसेस ज़्यादा हैं। नंबर 1, जो सबसे पहले मैंने बताया कि मोटापा, अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा है, और दूसरा गर्दन का साइज़ अगर आपका छोटा है, शॉर्ट नेक है, तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, जिनकी डबल चिन बहुत होती है और गर्दन छोटी होती है। तीसरा, अगर आपको कोई टॉन्सिल की प्रॉब्लम है, आपके एडेनाइड्स बढ़े हुए हैं, अगर आपको ENT कोई ब्लॉकेज है, नाक में ब्लॉकेज है, तो उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। आदमियों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है लेडीज़ की बजाय, 2 से 3 गुना आदमियों में ज़्यादा होती है। खुश हो रही होंगी लेडीज़। और ये बीमारी शुरू होती है जनरली 30-35 साल के बाद जाके। और जो लोग दारू पीते हैं, अल्कोहल लेते हैं, उनमें भी चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं इस बीमारी के होने के। क्यों, शराब पियेंगे तो वेट बढ़ना शुरू हो जाता है, और उसके बाद ये प्रॉब्लम और बढ़ जाती है, और ये लोग ड्रिंक छोड़ ही नहीं पाते। क्या बोलूँ, ड्रिंक छोड़ेंगे नहीं, ऊपर से ये बीमारी, मतलब सोने पे सुहागा है, क्या बताऊँ मैं आपको।
और अगर आप कोई नींद की दवाइयाँ खा रहे हैं तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, स्मोकिंग से भी हो सकती है। और अपने एक जब आपको ये सब प्रॉब्लम होना इतने खराटे हैं, पहले सबसे पहला काम एक काम करो कि ENT वाले डॉक्टर को जरूर दिखाओ, है ना, नाक कान गले वाले को जरूर दिखा के आओ और उनसे पूछो कि कोई मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जो अंदर ब्लॉकेज कर रही हो। अगर ये सब नहीं है तो फिर आगे बात करेंगे स्लीप एपनिया की, इसमें टेस्ट क्या कराने हैं, ठीक है, और इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सारा दिन आपको थकान रहेगी, है ना, खड़े होने का मन ही नहीं करेगा, गाड़ी चलाते चलाते मन करेगा सो जाऊं, और ये लोग सारा दिन बस सोते ही रहते हैं, इनके बस का काम रह ही नहीं जाता, और धीरे धीरे वजन बढ़ना शुरू हो जाएगा और कई बार ये डिप्रेशन एंग्जाइटी के शिकार भी हो जाते हैं। क्योंकि मेन जो प्रॉब्लम आती है, 2 तरह की प्रॉब्लम आती है, एक होती है ब्रेन के और दूसरी होती है हार्ट के ऊपर। क्यों, BP बढ़ना शुरू हो जाता है, हार्ट की प्रॉब्लम हो जाती हैं और डिप्रेशन एंग्जाइटी, घबराहट, बेचैनी रहती है हर समय, तो ये भागते ही रहते हैं कभी इस डॉक्टर पे कभी उस डॉक्टर पे। आज मैं आपको कुछ एग्जांपल भी दूंगा और बाद में बताता हूँ इसके बाद पहले कि शुगर भी हो सकती है इन लोगों को, मेटाबॉलिक सिंड्रोम भी हो सकता है, फैटी लिवर हो गया, सब कुछ हो गया। और जब ये लोग ऑपरेशन कराने जाते हैं स्लीप एपनिया के पेशेंट, तो इनको पोस्ट ऑप में ऑपरेशन के बाद कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है, हस्बैंड वाइफ अलग अलग सोना पड़ता है, तू उस कमरे में मैं इस कमरे में। क्या बताऊं, पर्सनल रिलेशन भी खराब हो जाते हैं, और पर्सनल क्या, बच्चे भी नहीं सो पाते, सब कहते हैं पापा दूसरे कमरे में जाके सो पापा जी दूसरे कमरे में सो रहे हैं, क्योंकि होता आदमियों में है, इसलिए मम्मी को तो मैं नहीं कहूँगा ना, पापा जी को अलग सोना पड़ता है। चलो अब मैं ये बताता हूँ कि आखिर इसका टेस्ट क्या है और उसके ऊपर क्या प्रॉब्लम है, मैं क्यों ये वीडियो बना रहा हूँ। देखो टेस्ट इसका सिंपल सा एक टेस्ट होता है, स्लीप स्टडी नाम का एक टेस्ट होता है, जिसमें कि एक मास्क लगा के आपको रात को सोना होता है। एक होता है पॉलीसोम्नोग्राफी, नॉक्टर्नल पॉलीसोम्नोग्राफी, और एक होता है स्लीप स्टडी जो घर पे की जाती है। तो जो घर पे की जाती है बहुत आसान है, उसमें हम ब्रीदिंग का पैटर्न देख लेते हैं। एक मास्क लगा के आपको सोना है, एक छोटी सी मशीन होती है, उसका एक मास्क लगा के 5 घंटे के लिए आपको सोना है, उसमें आपका सारा रिकॉर्ड हो जाएगा। होता क्या है कि जब आप सोगे आपकी ब्लॉकेज हो जाएगी, यहाँ पे रास्ता बंद हो जाएगा, तो ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप कर जाता है, तो एक ऑक्सीजन पूरी उसमें रिकॉर्डिंग आएगी। दूसरा, आपकी सांस रात को सोते सोते कितनी बार रुकी वो भी आ जाएगा, एपनिया कितनी बार हुआ, तो सारी रिकॉर्डिंग हो जाती है और आप डायग्नोस कर दिए जाते हो कि आपको स्लीप एपनिया नाम की एक बीमारी है। हाँ, अब पंगा बताता हूँ असली कहानी है क्या। प्रॉब्लम ये है कि मैं जब ये पेशेंट देखता हूँ तो इन पेशेंट को पता नहीं होता बेचारों को कि इनको प्रॉब्लम क्या है। ये बस कभी माइग्रेन, कभी सिर दर्द की वजह से जाते हैं, कभी BP हाई हो गया, कभी घबराहट होगी। तो मैं जब इनको बोलता हूँ कि ये टेस्ट करा लो आप, तो आप यकीन नहीं मानेंगे 100 में से 50% तो आते ही नहीं, दोबारा क्लिनिक पे ही नहीं आते, भाग ही जाते हैं। और 50% जो कराने आते हैं उनमें से 50% से ज़्यादा लोगों को ये बीमारी निकल आती है। मतलब मेरे ख्याल से 75%, अगर मैं जो लोग टेस्ट भी कराते हैं उन्हें 75% में बीमारी निकल आती है और अच्छी खासी निकल आती है। और जब मैं उनको ट्रीटमेंट बताता हूँ कि इसका ट्रीटमेंट क्या है, तो वो भी नहीं करते, फिर भाग जाते हैं। इसी तरह से एक पेशेंट थे मेरे उत्तम नगर में, आर्य समाज रोड पे उनकी एक दुकान थी, मैं नाम नहीं बताऊंगा किसी कारणवश। आज से करीब 7-8 साल पहले उनको मैंने बोला था, 10 साल पहले, कि बार बार बोलता था जब भी उनको देखता था कि भाई ये अपना टेस्ट करा लो, आपको एक प्रॉब्लम है। उनको हमेशा माइग्रेन रहता था, सिर दर्द रहता था, BP हाई रहता था, मोटे थे, लेकिन उन्होंने नहीं कराया। और मैं उनको बोला था, मैंने कहा एक दिन सोते सोते आप चले जाओगे एक दुनिया से, और वही हुआ, एक दिन वो सोते सोते चले गए। मुझे बहुत दुख हुआ उनका सुन के, और मैंने बोला भी घर वालों को, मैंने कहा, और बाद में पता चला कि उनके खानदान में चला आ रहा था। ये भी बता दूं, ये खानदानी बीमारी भी होती है, और उनके पुराने मामा मूमा सब ये मशीन लगा के, एक मशीन लगा के सोना पड़ता है। CPAP नाम की एक मशीन आती है जो इसको ठीक करती है। इसका इलाज भी यही है, CPAP नाम का एक मशीन आता है, एक मास्क आता है, वो मशीन के साथ आपको लगा के सोना पड़ता है, वही सबको करेक्शन करता है। वो आपके जो रास्ता होता है बंद, उसको खोल देती है वो मशीन। और मैं अभी उसके ऊपर आ रहा हूँ, उस CPAP मशीन के ऊपर। तो मैं यही बोलूँगा कि भाई मेरे कई पेशेंट ऐसे भी जिन्होंने मेरी बात मान ली और उनकी ज़िंदगी चेंज हो गई है। जो उनको घबराहट बेचैनी होती थी, जो उनका वजन बढ़ गया था, वो सब ठीक हो गया, वजन भी कम हो जाता है, काफ़ी वजन कम हो जाता है इसमें मशीन को लगाने के बाद। ट्रीटमेंट क्या है इसका? ट्रीटमेंट यही है कि एक CPAP नाम की एक मशीन आती है, उसका मास्क आपको लगा के रात को सोना पड़ेगा, दैट्स ऑल। कोई बहुत भारी भरकम ट्रीटमेंट नहीं है। और शुरू में ठीक है, शुरू में मास्क लगाने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन धीरे धीरे इंसान एडजस्ट हो जाता है। और मास्क भी इसमें कई तरह के होते हैं, है ना। एक तो ऐसा मास्क होता है पूरा नाक पे मुंह पे लगा के, और एक ऐसा भी होता है। तो आप अपने हिसाब से अपना छाट लें, जो मास्क आपको सूट करता है आप उसको लें। लेकिन प्रॉब्लम, और कई बार CPAP अगर काम नहीं करता, प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो BiPAP नाम का भी एक मशीन लगानी पड़ती है। CPAP की फुल फॉर्म होती है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ठीक है। और एक BiPAP भी होता है। तो ये मशीनें, कुछ पेशेंट में सर्जरी भी की जाती हैं, लेकिन सर्जरी से ज़्यादा अच्छा CPAP लगाना है। CPAP ज़्यादा सक्सेसफुल इसके लिए है। और अगर आप इस बीमारी का इलाज नहीं करोगे, धीरे धीरे आपका वजन बढ़ता जाएगा, आपको शुगर हो जाएगी, BP हो जाएगा, डिप्रेशन एंग्जाइटी के शिकार हो जाओगे, और ऊपर से अल्कोहल लेते हो तो कहते हैं ना, आग में घी का काम।
तेल का, घी का, जो भी है उसके बाद आपका बचना मुश्किल है दोस्तों। मैं डरा नहीं रहा हूँ, क्योंकि मैं तो देखता आ रहा हूँ प्रैक्टिस में, आज 20 से 25 साल हो गए हैं, देखता आता हूँ पेशेंट कैसे इस दुनिया से चले जाते हैं। और जिन लोगों का 100% अच्छा, जिन लोगों को मैं डायग्नोस कर भी चुका हूँ और उसके बाद भी वो ट्रीटमेंट कराने को तैयार नहीं है, नहीं हम नहीं लगाएंगे मशीन, ठीक है जी मत लगाओ, आपकी ज़िंदगी है, आप जाना चाहते हो इस दुनिया से तो जाओ, कौन रोक रहा है आपको। वैसे भी पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई हिंदुस्तान की। चलो ये, और सोचिए कि अगर आपको ये बीमारी है, आपको ये डाउट है, आप मोटे हो, खराटे ज़्यादा आते हैं, दिन में सुस्त रहते हो, भाई टेस्ट करा लो स्लीप स्टडी नाम का। और ज़्यादा महंगा टेस्ट नहीं है, सिर्फ 3,500 रुपये से लेकर 4,500 रुपये के बीच का टेस्ट है। कहीं 3,000 लेते हैं, कोई 4 लेता है, कोई 5 लेता है। तो एक छोटा सा टेस्ट है, सिर्फ आपको एक मास्क लगा के सोना है, उस टेस्ट में आप डायग्नोस हो जाओगे, आपकी ज़िंदगी बच सकती है दोस्तों। नहीं तो अब क्या होता है, आप शुगर बीपी की दवाइयाँ खाते रह जाते हो। असली प्रॉब्लम कुछ और है। कभी आप घबराहट की दवाई खा लेते हो जी, उसने क्लोनाजिपाम दे दिया गोली चूसने की, मैंने वो ले ली, ये कर लिया। और मेरे पास ऐसे पेशेंट हैं जो ठीक हो गए हैं, मैंने उनसे वादा किया है कि उनको एक दिन लेकर आऊँगा जो पेशेंट ठीक हो गए हैं, और एक वीडियो बनाऊँगा, वो आपको बताएंगे कि हाँ उनकी लाइफ कैसे बदली। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक स्लीप एपनिया पे। और भाई देखो, एक गीत है, मोटिवेशनल सॉन्ग है, वो आपको सुना के जाऊंगा, क्योंकि अगर आप चाहते हो कि आप ठीक हो जाओ तो आपको कुछ ना कुछ लाइफ में करना पड़ेगा दोस्तों। और ये गाना है उसी लिए, मेरा बहुत फेवरेट सॉन्ग है आपको पकाऊँ ना, इसके बिना मेरी ज़िंदगी चल नहीं सकती। एक रास्ता है ज़िंदगी, जो थम गए वो घर गए। सुना दूँ? सुन लो यार, तुम भी कहोगे ऐसा कैसा डॉक्टर पता नहीं कैसा पकाता है। चलो एक रास्ता है जिंदगी, जो थम गए वो कुछ नहीं। एक रास्ता है जिंदगी, जो थम गए वो कुछ नहीं। ये कदम किसी निशान पे, जो थम गए वो कुछ नहीं। एक रास्ता है जिंदगी, जो थम गए वो घर गए। यस, जो रुक गया वो गया, और जो डर गया वो मर गया। तो दोस्तों डरना नहीं है, टेस्ट कराओ और ज़िंदगी को अच्छे से जियो। ये कुत्तों जैसी ज़िंदगी जीने का कोई फ़ायदा नहीं है, सही बता रहा हूँ। सारा दिन दवाइयों के चक्कर में, ये दवाई खाओ, अंडरलाइंग प्रॉब्लम को ठीक नहीं करोगे, बस ऊपर ऊपर से इलाज कराना है, ठीक है। जो थम गए वो घर गए, और जो चलते रहे वो अपनी मंजिल तक पहुंच गए। वाह शुभ रात्रि, शबा खैर। एक रास्ता है जिंदगी, जो थम गए वो घर गए।